नमस्कार दोस्तों, एक और वीडियो पे आपका स्वागत है। दोस्तों मेरे पास ये बजाज प्लेटिनम बाइक ले गया कस्टमर। इस बाइक के अंदर इंजन के अंदर साउंड आ रहा है, तो कस्टमर का कहना है इस बाइक की चलते बाइक के अंदर इंजन में साउंड आने के बाद बाइक बंद होगी और दोबारा स्टार्ट करके देखा बाइक का इंजन के अंदर बहुत खतरनाक साउंड आने लगा। तो उसके बाद बाइक को स्टार्ट नहीं हुआ। तो ये मेरे पास कस्टमर बाइक को टोचन करके मेरे पास लेके अभी इस बाइक का इंजन है वो साउंड है वो देखते हैं किस चीज़ का साउंड आ रहा है। बाइक सीज है या इसका पिस्टन सीज है। पिस्टन सीज होने के बाद इसका साउंड आता है या इसका क्रैंक का बेरिंग होता है असेंबली का वो टूट गया है इसलिए। तो आपको वीडियो पर एंड तक बने रहना दोस्तों। तो वीडियो पर एंड तक बने रहना दोस्तों। चैनल पर नए है चैनल को सब्सक्राइब करना है, वीडियो को लाइक कर देना दोस्तों। आपको इस बाइक का इंजन है वो स्टार्ट करके आप सुनाऊंगा किस चीज़ का साउंड आ रहा है, कौन सा पार्ट से खराब है, कौन सा पार्ट डालने के बाद इसका साउंड है वो सही हो जाए, वो बिल्कुल साइलेंट रहेगा। तो वीडियो को एंड तक बने रहना दोस्तों, वीडियो पूरी देखना। तो दोस्तों बाइक का इसका साउंड है वो आपको स्टार्ट करके एक बार चेक करवाता हूँ किस चीज़ का साउंड है। तो दोस्तों मैं इस बाइक को स्टार्ट करता हूँ और फिर देखते हैं इसका साउंड क्या आ रहा है। तो दोस्तों इग्निशन करते हैं ऑन इसका और बाइक को करते हैं स्टार्ट। ये माइक एक बार यहाँ पर मैं इसको बाइक को साउंड सुनाने के लिए यहाँ पर लगा दिया मैंने माइक। देखते हैं बाइक के साउंड किस चीज़ का, कौन सा किस प्रकार से इसका साउंड है। दोस्तों इस बाइक के अंदर इस प्रकार से साउंड आ रहा है, बहुत ही खतरनाक साउंड आ रहा है और बाइक रेस कम करने पे बाइक बंद भी हो रही है। तो उसका अभी इंजन ओपन करके जैसे इसमें लगता है करंट असेंबली का बेरिंग टूट गया है, इस तरह से इसमें आवाज़ आ रही है। तो मैं पहले इसका सिलेंडर ओपन करते हुए देखता हूँ और फिर आपको मैं बताऊंगा किस चीज़ का इसका कौन सा पार्ट्स बदलने की आवाज़ है वो साउंड सही होगा। तो दोस्तों अभी मैं इसका इंजन है वो ओपन कर लेता हूँ एयर सिलेंडर को, फिर देखते हैं क्या इसमें फॉल्ट है। तो सबसे पहले सीट कवर और फ्यूल टैंक और साइड पैनल को ओपन करते हैं। साइड ओपन पैनल करने के लिए यहाँ पे एक स्क्रू लगा है, इसको खोलना है। दोस्तों मैंने एयर सिलेंडर इसका दोनों ओपन कर लिए। तो ये हेड है और हेड की ये वाल है और ये कैम है और ये सिलेंडर ब्लॉक है, ये सिलेंडर ब्लॉक का पिस्टन है और ये इसका रिंग है। तो दोस्तों ये मैंने ओपन कर लिया। तो इस बाइक में देखते हैं किस चीज़ का साउंड आ रहा था और इतना खतरनाक साउंड था, इसमें दिमाग ख़राब कर रहा था। इस बाइक को क्या है चलती चलती बंद हो गई थी, आवाज़ आने के बाद दोबारा स्टार्ट किया तो फिर भी ज़्यादा आवाज़ आ रही थी। उसने कस्टमर ने स्टार्ट नहीं करा, उसके बाद टोचन करके मैं बस लेके। दोस्तों ये इसका रिंग है, 25 नंबर रिंग निकला है इसके अंदर और ये पिस्टन भी 25 नंबर है। एक बार इसका इंजन का काम बोर हुआ है। तो सबसे पहले इसमें पिस्टन का जो रिंग का गैप है वो देखते हैं कितना गैप आ रहा है। तो आपको गैप इसका पिस्टन का देखना जरूरी है, कितना पिस्टन लूज होगा तभी इसमें आवाज़ आई। अभी इसमें अंदर का देखो गैप कितना आ रहा है। यहाँ पर देखो ये भी बहुत ज़्यादा गैप आ रहा है। ये देखो यहाँ पर बहुत ज़्यादा क्लीन नॉर्मल होना चाहिए, ज़्यादा बाल के बराबर होना चाहिए। तो इसमें ज़्यादा गैप है। दोनों रिंग को अच्छी से कर लें, टॉप 2 और टॉप 1। तो इस रिंग को भी देख लो, ये रिंग भी ज़्यादा घस के है। तो इसी नीचे साइड प्रेस करना है अभी पिस्टन चाहिए। तो इसमें अंदर को देखो गैप बहुत ज़्यादा आ रहा है यहाँ पर। तो अभी इसमें पिस्टन को देखते हैं कितना लूज है। पिस्टन है इसका सीज ना हुआ है, पूरा प्रॉपर सही है, घिसा हुआ नहीं है, बिल्कुल स्क्रैच भी नहीं है वो कहीं भी, अच्छी कंडीशन में पड़ा है। तो अभी इसमें दो पिस्टन है एक सिलेंडर ब्लॉक में, ये भी बोरिंग सही है, इसका लूज नहीं हुआ है। तो पिस्टन का अंदर साउंड नहीं आता, इस प्रकार से साउंड आ रहा था ये। तो अभी इसमें क्या है, रिंग नहीं है, इसी कैम है, कैम की साउंड आ रहा है। तो इसमें कैम होती है, इसमें ये गोल नहीं होता पिस्टन, ये साइड कैम होती है तो वो आवाज़ आ रही है। इसके अंदर अभी पिस्टन की आवाज़ नहीं है, पिस्टन प्रॉपर सही है। और फिर हम इसके दो वाल है ये भी चेक करने। तो ये वाल भी प्रॉपर सही निकला है, ये भी कटा हुआ नहीं है कहीं भी से, तो वो कट डैमेज नहीं है, बैंड भी नहीं है इस वाल के अंदर। बैंड होता है तो इसके अंदर पिस्टन के ऊपर टच करता है यहाँ से। तो इसके अंदर लगा देखना है गाइड वगैरह लूज तो नहीं है। तो इसमें गाइड वगैरह प्रॉपर सही काम करिए देखो। तो इसमें वाल भी है वो भी लूज़ नहीं है, गाइड के अंदर वाल लूज़ नहीं है, वाल भी प्रॉपर सही है। फिर आपको देखना है इसमें कैम का, जो कैम होती है हमारी कैम यहाँ से कट जाती है तभी आती है, या इसका बेरिंग टूट जाता है या इसमें बेरिंग अंदर प्ले आती है तभी आवाज़ आने लग जाती है। जैसे अभी इसके अंदर इंजन की आवाज़ आ रही थी आपको दिखा रहे उस तरह से। तो इसमें क्रैंक जो बेरिंग है, ये कैम के बेरिंग है वो भी सही है। दोस्तों ये किस कारण से इतना आवाज़ है, तो मैंने इसके बाइक के अंदर अभी फुल इंजन ओपन कर रखा है। ये देखो ये चैम्बर पड़ा है लेफ्ट साइड का, मेन साइड का ये मेन चैम्बर है।
ये मैंने खोलेगा अभी इसके बारे में बताऊँ किस चीज़ का। दो इस बाइक के अंदर क्रैंक के अंदर साउंड आ रहा था। ये इसका बेरिंग है 6304, दोनों साइड में एक बेरिंग है, इस साइड में बेरिंग और इस साइड में, दोनों साइड में बेरिंग लेते हैं। तो एक इसका बेरिंग वो चेम्बर के अंदर फिक्स होता है, वो निकल जाता है यहाँ से। बजाज की गाड़ी में, हीरो की बाइक में नहीं निकलता, दोनों बेरिंग क्रैंक के अंदर फिक्स होते हैं। तो एक बेरिंग इसके अंदर फिक्स रहता है और दूसरा बेरिंग चेम्बर के अंदर फिक्स होता है। तो ओपन करते हैं दोनों चेम्बर को, इस बेरिंग को चेम्बर के अंदर निकल जाता है इसके साथ में। तो ये बेरिंग है, दोनों बेरिंग इसके सही है। बेरिंग कहीं भी टूटा हुआ नहीं है, कोई भी प्ले नहीं है, बिल्कुल भी प्रॉपर सही है बेरिंग। तो इस बाइक के अंदर जो साउंड आ रहा था, इतना भयंकर साउंड था, तो इस कनेक्टिंग जो पिन और बेरिंग होता है यहाँ इसके अंदर, ये कनेक्टिंग पिन रोड का बेरिंग है वो टूट गया है। तो आप इस साउंड है वो मैं चेक कर रहा हूँ, किस तरह साउंड चेक करना है। तो आप दोस्तों पहले आप बाइक को खोलने से पहले अच्छे तरह से साउंड को स्टार्ट कर चेक करना है किस चीज़ का साउंड आ रहा है, फिर आपको ओपन करना है, कंफर्म कर लेना भाई इस चीज़ का साउंड आ रहा है। तो कस्टमर केयर कहना पड़ता है भैया इस चीज़ का साउंड आ रहा है, इतना खर्चा आएगा। तो मैं अभी आपके साथ साउंड है वो चेक करवा देता हूँ। जैसे इसमें किट किट की आवाज़ आ रही थी, स्टार्ट करने में बहुत ज़्यादा, किक लगाने में भी आवाज़ आ रही थी, स्टार्ट होने की देर भी, किक मारते हैं तब भी बाइक में साउंड। तो इसमें देखते किस चीज़ का साउंड है, किस तरह का साउंड है। अभी देखो इसमें साउंड चेक करना किस चीज़ का साउंड, किससे साउंड आ रहा है। अब बिल्कुल इसका बेरिंग है ना टूट गया, इसलिए इसमें आवाज़ आ रही है। इसी कनेक्टिव बेरिंग का आवाज़ आ रही थी तो बाइक स्टार्ट करे तो चलती चलती बाइक के अंदर इसमें पहले इसी इसका नॉर्मल साउंड था, कस्टमर कह रहा इसमें थोड़ी थोड़ी आवाज़ आ रही थी, पहले ज़्यादा आवाज़ नहीं थी। इसके एकदम ये ऑयल भी नहीं निकला। तो ऑयल नहीं निकलने के बाद ये इसका बेरिंग है जो टूट गया है। टूटने के बाद अभी इसमें काम करवाएंगे। तो एक कस्टमर की लापरवाही से हुआ। देखो दोस्तों ये चैम्बर देखो, चैम्बर की हालत देखो इसमें कितनी ख़राब करी। जैसे सड़क का लुक होता है उसी तरह से इसमें पूरा डस्ट जमा हुआ है। इसमें टाइम पे ऑयल कभी भी नहीं बदले, देखो कितना काला हुआ पड़ा है, पूरी तरह से ब्लैक है। इसमें ऑयल है जो जम गया अंदर, पुराना ऑयल डाला है और नया ऑयल डाला नहीं है टाइम पर, सर्विस भी नहीं है इस टाइम पर। और इसमें पुराना ऑयल डाल के इसके अंदर चलाया बाइक को, इसी कारण इसका बेरिंग का जो क्रैंक ऑयल में सप्लाई था, ऑयल सप्लाई नहीं दिया क्रैंक को, उसी कारण से सीज हो गया। तो आपको इसमें ऑयल टाइम पर चेंज करवाना है, सर्विस कराने के बाद टेमोटो सर्विस होनी चाहिए। और इंजन बनने के उसका टाइम पर ऑयल बढ़िया ऑयल डलवाना है फर्स्ट ग्रेड का। और वो कैस्ट्रोल हो गया, वेल्फ हो गया, वेल्व लाइन हो गया, ऐसे ऑयल डलवाना है आपको, लोकल ऑयल नहीं डालना। इस भाई ने देखो पुराना ऑयल डाल डाल के इससे हालत कर दिए। तो अभी इसका हम फुल इंजन बनाएंगे। आपको इस इंजन के बारे में बताऊँ कौन सा पार्ट चेंज करने हैं। तो दोस्तों इसमें एक टाइमिंग चेन डालेंगे नई, बजाज जेनवन। और ये वाल सेट है, ये वाल सेट डालेंगे नहीं, ये उषा कंपनी की डालेंगे हम। तो उषा ओरिजिनल सेम होते हैं, कोई दिक्कत ज़्यादा चलती है, एक जैसे चलती हैं। और इसमें ये अभी पिस्टन निकला है 25 नंबर। ये इस सिलेंडर ब्लॉक के अंदर ब्लॉक किट नई नई नहीं डालेंगे, तो इस ब्लॉक को अभी 50 नंबर पिस्टन अंदर इसके अंदर बोर कराएंगे। तो अभी ये 25 नंबर निकला है, तो अभी इसमें 50 नंबर का बेरिंग बोर हुई। तो ये करेंगे काम, कनेक्टिंग रोड और ये सेट पूरा नया डलवाएंगे। और इसके साइड बेरिंग है 6304, ये इनमें से बेरिंग नए लगवाएंगे। अभी इसमें प्रॉपर आवाज़ बनेगी, बढ़िया आवाज़ बनेगी। और ये क्लच प्लेट है, ये क्लच प्लेट नहीं लगाएंगे, क्लच प्लेट प्रेशर प्लेट नहीं लगाएंगे, ऑयल नहीं डालेंगे इसके अंदर, और पैकिंग किट नहीं डालेंगे, वाल वगैरह सब कुछ में नया ऑयल डालेंगे, बढ़िया ऑयल डालेंगे। अभी इसके इंजन काम करवाएंगे बढ़िया। ये देखिए यहाँ पे इसका चैम्बर टूटा हुआ है, किक जहाँ पर किक शाफ्ट लगती है उस पर, तो ये चैम्बर इसको यहाँ पर वेल्डिंग करवाएंगे। तो दोस्तों आपको इंजन बनाने के बाद बढ़िया इंजन है तो इसको ऑयल बढ़िया डालना है, टाइम पर सर्विस करना है। तो इस मैकेनिक ने, इस ग्राहक ने आपकी लापरवाही से ही इतना इतना नुकसान हुआ है। और इस वाइट स्मोक भी बिल्कुल नहीं दिखा रही थी बाइक, बिल्कुल प्रॉपर चल रही थी। ऑयल क्या ख़त्म होने के कारण इसमें टाइम पर सर्विस नहीं करा, तभी इसमें ऑयल बढ़ गया इसके चलने के बाद। तो ये रिंग है, रिंग भी घिस गई है। रिंग इसलिए घिसा है कि ऑयल पंप सप्लाई नहीं दे रहा था बाइक को, और जो हेड के ऊपर ऑयल सप्लाई थे वो सप्लाई प्रॉपर नहीं मिल रही थी, उसी कारण से रिंग सूख के चलने के बाद, गर्म होने के बाद घिस गया है। तो अभी इसमें बोर कराएंगे दोस्तों। तो वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पहली बार चैनल को सब्सक्राइब कर देना। तो दोस्तों इस वीडियो में इतने, ये आपको फुल वीडियो फिटिंग के बारे में बताऊंगा नेक्स्ट वीडियो में। तो इस वीडियो को यहीं पर समाप्त करते हैं, तो नेक्स्ट वीडियो में फिर मिलते हैं। तब जय हिंद जय